ओडिशा ट्रेन हादसा, बोगियों की फर्श को चीरते हुए घुसी पटरियां। ओडिशा के बालासोर जिले में घातक ट्रेन हादसा हुआ। इस हादसे में कोरोमंडल बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस ट्रेनें पटरी से उतर गई। अब तक करीब 288 यात्री मारे गए, 900 से ज्यादा घायल हो चुके हैं। बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस के पटरी से उतरने के बाद कोरामंडल एक्सप्रेस से टकरा गई थी। इस हादसे में कोरोमंडल एक्सप्रेस मालगाड़ी से टक्कर के बाद पटरी से उतर गई थी। यह हादसा अब तक की सबसे घातक ट्रेन दुर्घटनाओं में से एक है। इससे पहले साल 1981 बिहार में ट्रेन हादसे से 750 यात्री मारे गए थे।